हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुशबाश होंगे। तो चलें, आज मैं आप लोग को एक रेसिपी दूंगी चना पुलाव की। जो वाइट चने होते हैं उसका पुलाव बनाएंगे आज हम। जिसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए, बहुत इजी और क्विक बनने वाली बशर्त है कि बस चने जो हैं वो आपके बॉयल होने चाहिए। तो चलें, फिर मैं आपको पहले इंग्रेडिएंट्स बता दूँ। ये हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। मैं लूँगी इसमें 2 अदद प्याज। इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो उनकी जो क्वांटिटी है वो मैं अपने हिसाब से ले रही हूँ, आप लोग अपने हिसाब से लीजिएगा। बहुत मज़े के बनते हैं और बहुत मज़े के भी लगते हैं। तो मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज, टमाटर और लेमन, बिल्कुल ऐसे स्लाइस कटे हुए होने चाहिए, और लहसुन अदरक का पेस्ट, साबुत हरी मिर्चें, ये पुदीना और धनिया, और जो स्पाइसेस हैं ये तो वेजिटेबल्स हैं, और जो एक्स्ट्रा ड्राई स्पाइसेस हैं उसमें मैं ऐड करूँगी शान का पुलाव बिरयानी मसाला। बहुत मज़े का पुलाव बनता है इसका, और बहुत मज़े की जो है ना राइस बनते हैं। इसमें एक्स्ट्रा स्पाइसेस डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। और इसके लिए ऑब्वियसली मुझे चाहिए होगा जी बेटे, ओके ओके, टोमेटो, वेलकम। ओके, तो इसके लिए हमें चाहिए चने, उबले हुए वाइट चने चाहिए। आप चाहें तो ब्लैक चने भी यूज़ कर सकते हैं। मैं कभी कभी ब्लैक चने में भी बनाती हूँ पुलाव। और मैंने दिए हैं चावल, बासमती राइस हैं, और ये आपको तकरीबन 1 घंटा भिगो के रखेंगे तो ये बहुत अच्छे बनते हैं। एक तो अलग दाना दाना हो पड़े रहते हैं और एक बहुत लंबे हो जाते हैं। तो चलें फिर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं ऐड करूँगी ऑयल। तकरीबन मैं इसमें डालूँगी 1 कप के करीब ऑयल। एक पर्सनल ओपिनियन दूंगी मैं आपको कि जब आप चावल बनाएं तो आप हमेशा जो उसको पकाने के लिए जो आप पतीला लें या जो भी बर्तन लें वो थोड़ा बड़ा लेना चाहिए। 3 से 4 कप जितना आप पतीला खुला लेंगे या बड़ा लेंगे तो उसमें चावल आपका हमेशा अलग अलग दाना दाना खिलते रहेंगे। अगर आप छोटे से वही चावल थोड़े चलो बस डाल देते हैं ऐसे ही छोटे बर्तन में तो वो चिपक जाते हैं आपस में। बड़े बर्तन में हमेशा चावल ज़्यादा खिलता है। बशर्ते है कि चावल भी आपका अच्छा होना चाहिए। बासमती चावल होते हैं वो अच्छे होते हैं। सब एक साथ डाल देंगे और शाम का एक पैकेट जो है इसमें ऐड करेंगे पुलाव मसाला। ये सारे मसाले मिक्स होते हैं, आपको अलग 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 लेना नहीं पड़ता। और एक और चीज़ जो मैं आपको इंग्रेडिएंट्स में बताना भूल गई वो है योगर्ट। योगर्ट मैंने लिया है तकरीबन 1 कप। साइड पे मैंने रखा तो बताना भूल गई, तो चले। अब हम इसको करेंगे
ये देखिए टमाटर डल चुके हैं। बस जब इतना मसाला डल जाए तो फिर इस स्टेज पर हम इसमें चने मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो चख सकते हैं अपने हिसाब से, अगर आपको मिर्चें और नमक वगैरह कम लग रहा है तो। मेरे हिसाब से तो बिल्कुल सही है। पुलाव में मिर्चें कम ही होती हैं तो सही रहता है, क्योंकि उखड़े पुलाव कहलाता है। वरना पुलाव और बिरयानी में कोई फ़र्क नहीं रहता। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चने। मैं इसमें ऐड कर दूँगी पानी, 1 गिलास मैं डाल दिया है। और इसके साथ ही मैंने जो चावल भिगो के रखे थे उसका पानी निकाल दूँगी। चावल मैंने तकरीबन 1 घंटा हो गया भिगो के रखे हुए, तो इसमें मैं कम पानी डालूँगा और एक गिलास मैंने चने में डाल दिया था। तकरीबन 2 मैंने 1 घंटा चावल भिगो के रखे थे, तो मैंने उस हिसाब से चावल में पानी डाला है। तो आप लोग अपने हिसाब से डालिएगा, जितने आपके चावल की क्वांटिटी हो, जितने देर भिगो के रखे हों। मैं इसको ढक के रख दूँगी। जब इसमें थोड़े से उबाल आ जाएगा फिर हम इसको तवा रख के दम पे रख देंगे। चलिए देखते हैं। ये देखिए चावल में आपको बबल्स नज़र आ रहे हैं। अब ये इसमें बबल्स आ गए हैं, तो बस मैं इसको भी तवे पे रख के पकाऊंगी। इसमें एक्स्ट्रा पानी मैं और नहीं डालूंगी, अभी तो मुझे ज़रूरत नहीं लग रही।
जी देखिए, चूल्हा ऑफ कर देते हैं। तकरीबन देखिए, आप देख सकते हैं बड़े ज़बरदस्त जैसे हमारे जो चने का जो पुलाव है कितना मज़े का लग रहा है इस टाइम, बिल्कुल भी बहुत ज़बरदस्त। ये देखिए, तो चने में इसको आपको सर्व करके दिखाते हैं। आप देख सकते हैं कितना मज़े का लग रहा है। इसके साथ मैंने बनाया है सलाद और ये इसके साथ दही वाली चटनी। तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को कैसी लगी मेरी रेसिपी, और आप लोग घर पे भी ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कि कैसा लगा आपको। मुझे यकीन है कि बहुत अच्छा लगेगा, बहुत मज़े का लगेगा, क्योंकि मैंने खुद 1 से 2 दफ़ा ट्राई किया है, हमेशा अच्छा बना है। आज भी इंशाल्लाह बिल्कुल दिखने में तो वैसा ही है और टेस्ट भी यकीन वैसा ही होगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और मुझे दुआ में याद रखें। प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक करके ज़रूर शेयर करें। अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।